दोस्तों देखो देखो, इस लड़के की होंठ की खाल छील जाती है। तभी ये लड़की उधर से आती है और इस लड़के की होंठ की खाल छील देती है और खून निकलने लगता है। फिर लड़का जैसे ही चिप्स को खाने लगता है तभी लड़के का होंठ दर्द करने लगता है और जोर से चिल्लाने लगता है। फिर ये लड़का संतरे को लेकर खाने लगता है। फिर ये लड़का जोर से चिल्लाने लगता है। उसके बाद ये लड़का जूस को लेकर पीने लगता है तो फिर से लड़का जोर से चिल्लाने लगता है। तभी ये सब देख करके लड़की तुरंत ही एक केले को ले जाकर लड़के के मुंह में घुसा देती है। फिर जो लड़के के साथ आगे हुआ वो देखकर तो आप भी चौंक जाएंगे, लेकिन वो देखने से पहले आप दूध और शराब में से क्या पीना पसंद करेंगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। याद रहे, ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूर रहें। फिर ये लड़का केले को मजे से